बात करते हैं आयुर्वेद योग की। किस प्रकार से अपने आहार विहार को ठीक संतुलित कर रोग मुक्त रहा जाए, सुखमय जीवन जिया जाए। मैं डॉक्टर मनमोहन लखेड़ा आज बात करूंगा खांसी में क्या करना चाहिए, क्या खाना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, पथ्य में क्या करना चाहिए। खांसी में सबसे पहले आयुर्वेद के मूल सिद्धांत शरीर का शुद्धिकरण के लिए कुछ क्रियाएं करनी चाहिए, जैसे स्वेदन यानी शरीर से पसीना निकालना, विरेचन यानी दस्त करवाना, दोषों को गुदा मार्ग से बाहर निकालना, वमन यानी उल्टी करवाना, दोषों को मुंह के रास्ते से बाहर निकालना, धूम्रपान यानी जड़ी बूटियों औषधियों का धुआं पिलाना आदि क्रियाएं करवाने से शरीर काफ़ी हद तक शुद्ध हो जाता है। शरीर शुद्ध होने के बाद दवाइयों का असर बहुत अच्छा एवं बिना दवाइयों से भी खांसी ठीक हो जाती है। इसके लिए पित्त की खांसी में हल्की दस्त करने वाली दवाई देनी चाहिए या मुलेठी का काढ़ा पिलाकर पित्त को शरीर से निकाल देना चाहिए। पित्त के निकल जाने से खांसी में जल्दी आराम आ जाता है। इसी तरह कफ की खांसी में 500 ml गर्म गुनगुने पानी में 20 ग्राम का सेंधा नमक मिलाकर पिलाना चाहिए। कफ की खांसी में धुआं पीना भी अच्छा है। शुद्ध मेंसिल को पानी के साथ घिसकर जैसे तंबाकू पिया जाता है उसी प्रकार पीना चाहिए। इसी तरह बात की खांसी में स्नेहपान यानी घी तेल पिलाना जरूरी है। अलसी का तेल पीने से बात की खांसी ठीक हो जाती है। किसी खांसी में क्या क्रियाएं करनी है यह सब वैद्य की सलाह एवं निरीक्षण में ही करनी चाहिए। इसके लिए मरीज किस दोष वात पित्त कफ से पीड़ित है एवं उसकी क्या प्रकृति है उसके रोग के अनुसार ही चुनाव किया जाता है। इसके साथ ही कटेरी, बिंजोरा नींबू, छुआरे, पुष्करमूल, अड़ूसा, छोटी इलायची, मुलेठी, हरड़, गौमूत्र, लहसुन, तिरकट्टू, सौंठ, पीपल, काली मिर्च, शहद, धान की खील, अदरक, काकड़ सिंगी, पुराना गुड़, अलसी, कपूर, नेत्रवाला, दाग, पिपला मूल, चौवा, चीता, दसमूल, ये सब चीज़ें किसी न किसी प्रकार की खांसी में उपयोग होती है। खांसी के लिए अच्छी है। शहद गर्म होता है और कफ के रोग को नाश करने में रामबाण कार्य करता है। यह शहद पुराना होना चाहिए, जो कम से कम 1 साल पुराना हो। नया शहद नुकसान करता है। अदरक का रस 5 ml एवं पुराना शहद 5 ml दोनों को मिलाकर चाटने से कफ की खांसी, सर्दी की खांसी, जुखाम एवं श्वास रोग ठीक हो जाते हैं। पर पित्त की खांसी में यही नुस्खा हानि करता है। अड़ूसा खांसी की बहुत अच्छी दवा है। यह रक्त पित्त यानी खांसी के साथ खून आने पर अड़ूसा का प्रभाव बहुत जल्दी एवं असरदार होता है। अड़ूसा के पत्तों का रस 5 ग्राम, शहद 5 ग्राम एवं छोटी पीपल का पाउडर 1 ग्राम मिलाकर 3-4 दिन पीने से असाध्य खांसी को भी ठीक कर देता है। इसका प्रयोग सभी प्रकार की खांसी में किया जा सकता है। खांसी में खाने पीने के पदार्थ: जौ की रोटी, गेहूं की रोटी, साटी चावल, साली चावल, पुराने चावलों का भात, बिना छिलके की उड़द की दाल, मूंग की दाल, कुल्थी की दाल, परवल, नेनुआ, पुराना सफ़ेद कुम्हाड़ा, बैंगन, गोलर, सहजन, बथुआ, खरबूजा, केला, नरम मूली, इन सब का घी एवं सेंधा नमक के साथ छौंकी हुई सब्जी, नरम बैंगन का भुर्ता, गाय या बकरी का दूध, घी, मलाई, पुराना घी, दवाइयों के साथ पकाया हुआ घी, मिश्री, बिंजोरा नींबू, कैथ की चटनी, लहसुन, प्याज, सौंठ, अदरक, काली मिर्च, सफ़ेद जीरा, छोटी इलायची, सेंधा नमक, शहद, धान की खीर खाना और गर्म करके
ठंडा किया हुआ साफ पानी पीना, ये सब खांसी में पथ्य है। मांस खाने वालों के लिए मागुर आदि छोटी मछलियों का शोरबा, बकरे आदि गांव में पशुओं का मांस रस, अनूप देश में हिरण आदि का मांस रस और शराब, ये सब पथ्य है। सूखी खांसी वाले को रात में सोने से पहले मलाई एवं मिश्री खानी चाहिए, पर मलाई ठंडी फ्रीज वाली नहीं होनी चाहिए। और मलाई खाने के बाद भूलकर भी कम से कम 4-5 घंटे पानी नहीं पीना चाहिए। सवेरे ही गाय का ताज़ा मक्खन 20 ग्राम और मिश्री 20 ग्राम मिलाकर नित्य खाने से भी सूखी खांसी ठीक हो जाती है और साथ में ही शरीर की ताकत देता है। इसके ऊपर से भी पानी नहीं पीना चाहिए। खांसी में पुराना घी खाना पथ्य है, पर किसी किसी को यहाँ गले में जलन कर देता है। एवं कच्चा घी भी खांसी में नहीं खाना चाहिए, इसलिए दवाइयों के साथ पका वाला घी जैसे पिपलाद घृत या और कोई भी पका घी खाना चाहिए। ये घी अकेले भी खाए जाते हैं या भोजन के साथ भी खाए जा सकते हैं। इसलिए कुल मिलाकर बातच सूखी खांसी में घी खाना लाभकारी है। पानी, खांसी में उबला गर्म पानी या गुनगुना पानी पीना चाहिए। ठंडा पानी पीने से खांसी एवं जुखाम में नुकसान करता है। अपथ्य, क्या नहीं करना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए। गुदा में पिचकारी लगाना, नस्य सूंघना, धूप में रहना, आग के सामने रहना, बहुत पैदल चलना, धुएं में रहना, धूल में रहना, स्त्री प्रसंग करना, दस्त कब्ज करने वाले पदार्थ खाना पीना, छाती में जलन करने वाले पदार्थ चीज़ों को खाना, बाजरा, चना, सूखे अन्न खाना, मैला, गंदा एवं कच्चा पानी पीना, विरुद्ध भोजन करना, मछली खाना, पेशाब एवं छींक के वेग को रोकना, कफ के छाती पर सूखने वाले गर्म पदार्थ खाना या बहुत गर्म प्रकृति की दवाई खाना, रात में जागना, चिल्लाकर बोलना, कसरत करना, मेहनत के काम करना, फल या घी खाकर पानी पीना, आलू, अरबी और लाल मिर्च आदि खाना, ये सब खांसी में अपथ्य एवं हानिकारक है। भोजन भी हल्का एवं कम करना चाहिए।